क्या अब माफी मांगी जाएगी, क्या अब खंडन किया जाएगा इस मसले का, जब प्रधानमंत्री खुद अपना दर्द बयां कर रहे हैं? अभी बदत है भाई, अभी बदत है। सवाल ये उठता है कि इस आजाद भारत में एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुए हैं जो गंभीर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुए जो महिलाओं का रेट लगाए। इसे कैसे अभी पता चले। महिलाओं की बोलना, उस महिला की बोली लगाना होता है। सही पकड़े हैं। आजाद भारत में तो ऐसा नहीं होता। ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया है ना। ये शर्मसार करने वाली है। सुनंदा पुष्कर जो आज इस दुनिया में नहीं है, उनका भी तो कोई बच्चा था, वो भी तो किसी की मां थी। वहाँ